تلك الحجة من الرسول صلى الله عليه وعلى آله في هذا الصدق وليم وحافظ مقاعد مناصر مدليل ما يناتا تسكنه أرزقاتا وتمتعه فيها طويلة يا كاشف الكرب ونبجي الحسين اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق أخيك الحسين يا أبا الفضل العباس عليه السلام بوازي بلند صلوات دنیا میں جو محب شاہ مشرق کہن ہے دنیا میں جو محب شاہ مشرق کہن ہے بے چینیوں کے دور میں بھی اس کو چین ہے باطل کے آگے نہ جھکائے جو اپنا سر باطل کے آگے نہ جھکائے جو اپنا سر سمجھو کہ اس کے ذہن کا مالک حسین ہے عزت معصوم تے اچھی سلوات پر مریضاں دی شفا واسطے مل کے سلوات پڑھو امام زمانہ دی ظہور و سلامتی واسطے اچھی سلوات پڑھو دعائے مالک عظیم صفی عزا منظور تے قبول فرما بانیان دی محنت مالک قبول فرما جو جو دعاواں لے کے موجود ہیں میرا کریم اللہ یا جو میرے ذمہ لائیاں نے منظور تے قبول فرما عزیز رضوان عباس نو مالک اولاد دی نعمت عطا فرما اور باقی جو جولیاں سکھدیاں مالک جولیاں باد فرما میرا کریم اللہ جو پریشان حال ہیں پریشانیاں دور فرما جو رزق دی کمی ہے تو رزق وسعت عطا فرما جڑے آمین اچ کنجوسی پہ کریں دن آمین آکھن دی ہمت عطا فرما مالک سلامت رکھے دعاواں دی منظوری والی اونچی صلوات پڑھو کھل گئی میری طبیعت یا علی کہنے کے بعد بابا ذکر جو سونے ذکر دے مالک جو سونے یہ بھی آج کل نال نال اس ذکر دا حسن یہ چندے یا اعلان انہوں نے تھوڑا برداشت کیتا کرو روکو تا بھی انہیں اپنا کام کرنا تو ہوتا ہے تا اس تو بہتر ہے کہ کچھ یہ مختصر کر لو کچھ تو برداشت بتا لو رل مل کے مہربانی کیتی کرو بھائی اعلان دی ترتیب انج رکھی بھائی دو اعلان ایک دوارے کر لے دو بعد ساری لمبی لسٹ نہ تو یاد رہی ہے وہ تو تھوڑا اپنا وہ گھٹ ہے نہ لے ہوں میڈیا اتنا تیز ہے بھائی اتنی لمبی چھوڑ اعلان دی لوڑ ہی کوئی نہیں زندگی دراز ہونے تو میں کچھ چہرہ دی پریشانی ویکھ کے میں پہلی سطر ہی اس سے میں نے شروع کیتی ہے کہ کھل گئی میری طبیعت یا علی کہنے کے بعد اور جن کی طبیعت واقعی کھلتی ہے اور یا علی آخر نال جن کے چہرے تے کوئی چینج آتی ہے وہ سماتا اونچی کرے کھل گئی میری طبیعت یا علی کہنے کے بعد اور کھل گئی ساری حقیقت یا علی کہنے کے بعد شاعری ایک لفظ دی تقسیم ہے ایک لفظ دی اسرے ترتیب ہے کھل گئی اور کھل گئی انہاں دا دو لفظاں دا جنہاں لطف لیا ہے تو چوتھی سطر وچ ہون دے نتیجہ کھل گئی میری طبیعت یا علی کہنے کے بعد کھل گئی ساری حقیقت یا علی کہنے کے بعد اس علی سے مانگنا تھا اس علی سے مانگ کر
उस अली से मांगना था, इस अली से मांग कर अकीदा बोली तो बोल पोवे, मिट गई हर एक जरूरत या अली कहने के बाद। जद दिल चलिए एक दबात खोल के ऊंचा करके नारे है हैदरी, एक मोहब्बत भरी सलवात करो जा। अली अली करना सारी जिंदगी है, अली अली करना सारी बंदगी है, अली अली करना ये अल्लाह की इबादत है भी यार। अकीदत दे जोर ते कोई इस जाकरी लफ्ज तो है नहीं या कोई इख्तरा तो है नहीं, वमा जनतक दी जुबान वाले जो खुद आख है कि अली दा जिक्र मेरा जिक्र है और मेरा जिक्र अल्लाह दा जिक्र। शिरक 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 दुकाना खुल गई, फतवे दे तीर हर वेले फिट खलोते। बाबा शिरक तो है गैरुल्लाह की इबादत, ये पांच बारह चौदह ये गैरुल्लाह नहीं, ये उंदियां आयता भी हैं, उंदे मजहर भी हैं। अली अली तो करने उस तो नहीं रुकना, क्योंकि अगर कोई जाती सारी पसंद दी बात होती तो शायद मौलवी तू डर वजूआ भाई ओ फतवा चाही खलोता है ते हुण केड़े पासे वैसू। असा मस्कीना दे गले तां पवे जो गदीर च अली अपनी बां आप उची कीती होवे। इन हाथों की खैर होवे साडी इबादत दा, साडे अकीदे दा हर जाविया हर रंग ओ कुरान नाल भी है, तौहीद दे फरमान नाल भी है, मासूमीन दे कौल नाल भी है। तो इस वास्ते असां बड़े कॉन्फिडेंट हैं, असां मौलवी दे फतवा तो इस वास्ते नहीं डरते जो अली अली असां अपनी तरफों नहीं कर रहे। अली अली का हुक्म दे बड़ा ला अल्लाह बान अप के उची करने वाला मोहम्मद मुस्तफा है, ते इना दुआ दे हुक्म दे मुताबिक अली अली होंदी पईए होंदी रहीए ते होंदी रासी। ना कोई वक्त दी गेम है भाई, सुबह उसी ते दोपहरे ना उसी, दोपहरे उसी ते शामी ना उसी, चौबी घंटा च कोई लम्बा ऐसा नहीं। वक्त पहिया चुके वो चलता है और टाइम का फर्क होता है, कितना ही सुबह होती है, कितना ही दोपहर होती है, कितना ही शाम होती है। तो या जरा इस बरीकी नू मर्जी अगर गौर करे ना तो चुके वक्त दे विच फर्क है, तो एक लम्बा भी कैनात ऐसा कोई नहीं जो जिक्र खुदा ना हो या जिक्र हुसैन ना हो। मौला गवाए मेरे जवान सोशल मीडिया और नेट यूज करने वाले इस गल ना ज्यादा करीब तू उधर लुत्फ लिया है कि अजान एक जगह से शुरू होती है ना ते वह तो मुकदी पी होती है ते कैनात के कै कोने शुरू पी थी होती है। हालांकि अजान के दौरान या इतना तवील ही नहीं चार मिनट पांच मिनट, लेकिन एक लम्बा भी नहीं जो कैनात का कोई ना कोई खिता अजान तो खाली हो गए। जिक्र हुसैन तो है ही चौबी घंटे। चौबी चौबी घंटे का प्रोग्राम है या कम अज कम सुबह तो शाम तक तो है ही है।
मौलवी दे प्यू तू ही टिल उन लाइन ते लें दे रासिन उस तू परेशान नहीं होना भाई वो फलाने ये बिल पास करा छोड़ा ते फलाने ये कर छोड़ा अलामा राकटा दियल के इन्हें तू वड्डे वड्डे बड़े फूफा वाले बड़े चौधरी ते बड़े हुकूमत वाले उन्हें टिल लाए कि जिक्र शबीर ना होवे अल्लाह के तुसा ना हो सो ذکر ہو سی بالک ڈفٹیاں قبول فرماون جو ذاکرین پڑھ گئے سارے اپنی مثال آپ دور حضرت شہباز پڑھ گئے اساں تھوڑے پرانے نیاز مند ہیں تے لیکن ادھا یہ مطلب نہیں بھائی پرانے نیاز مند دے سامنے تو سائیں میں گھٹی کے بہو اگر نوکری چ کوئی مالکہ نے ترس کیتا ہویا ہوئے تب وقت خیرات جاری رہن دی ہے خیرات 40 سال ہو گئے مالکہ دی خیرات جاری ہے فیل پاس زاکرہ نو کیتا کرو اس درد فقیر ہے کون سا چاہے ہوئے خیرات مالک نے چھوڑے دن دل چ تھوڑے واسطے دعا نکلتی ہے تر ربیع الاول چ ایک بڑی نفیس جی ایک بڑی میٹھی جی میں ملک چ نعت چکے لبت جاری ہے نعت تو بڑی بڑی نعت تو یہ بھی ہے نہ چاندی تھی نہ سونا تھا لیکن اس نعت دا مار جی وہ اپنا لیول ہے اپنی اپروچ ہے جڑے بندے دا لیول اتنے تک ہے میرا اس نال کیا رول ہے وہ چلو تعریف اپنے لیول تے وہ کرے دا پیا انہوں تو صحیح کرن دیو میں بھی آدھا اتھائی اچھا میں حدیث قدسی دے ترجمے دے رنگے چھ یعنی وہ جڑی جڑا جملہ تسا آخ ہے وہ تو ہوں تھی آخنا ہے میں تو اتنے نہیں آخنا لیکن جڑی وہ گل ہے نا وہ نعت پڑھیے مولوی جڑی میں پڑھنی ہے وہ پڑھیے اللہ بھائی کیا بات ہے جڑے بندے قصیدہ واہ واہ کریں دیو تے نعت تبت ہوں دی علی دے بھی سردار دی نعت ہے مہربانی چلو یہ کیا بات یہ جڑی کوئی جوان آتے کوئی بزرگ آتے یہ دے وچ کوئی دا مقام دی پوزیشن او گھٹ نہیں ویندی بلکہ اگر میری تائید کرے جا تو قرآن دی قسم ہے اصلی عزت دار ہوندا ہی وہ ہے جڑا ایتھے نوکر بن کے بھاوے ایک ہی میں میٹھی میٹھی سلوات پڑھو چھو او پیاد ہے تیرے پیار میں او پیاد ہے او ملا نہیں ملا دی تو ضرورت ہی نہیں ایک اللہ عاشق تے محبوب دیا راز علی گل بڑا بڑا لا خود پیاد ہے تیرے پیار میں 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 کوئی ذاکر کسے بانی نو آکھے کہ یار تیرے پیار اچ میں فلانی مجلس او معذرت کیتی ہے چا تے فلانا میں انج کر رہتا ہے یا کوئی عام
मैं एक रूजे नूं बंदा आखे कि तेरे प्यार च मैं ये कीता है, मैं ये कीता है, तो मैं भी उस विच 100% तां सारा उसा च ना उसी। ते जेनूं अल्लाह आखे तेरे प्यार में, खुदारा इस नुक्ते नूं समझो, असा एक दूजे नाल तां चलो विच सच भी उसी ते विच कुछ विच कुछ फीसद ओ विच पलेथण भी मुमकिन होवे, लेकिन हदीसे कुदसी च बेनियाज अला कुल्ले शैन कदीर अपने हबीब नूं प्यार दे तेरे प्यार में, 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 सोना तेरे प्यार करीब क्या क्या, तेरे प्यार में, तेरे प्यार में, तेरे प्यार में, ये जो सिलसिला कायनात का, ये जो सिलसिला कायनात का, ए हबीब मैंने चला दिया तेरे प्यार में। जियो याली याली जिंदगी दराज उबने, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे मेचोर पैदार सुनने वाले लोगो, जिवे जिवे लफ्ज तेरे प्यार में ए निभदा सी तेरे चेहरे ते रौनक वधदी सी, अल्हम्दुलिल्लाह मालिक ते होर खाले कदे अगली गल इस तू भी तेरे प्यार च ओ मैं कमाल की थी। मालिक तू है जो सुपर पावर, तू फरदा जो है कर सकता है, तो बेनियाज जड़ी बात मेरे मोहतरम हुण की थी, जड़े बंदे पहली सत्र ते कुछ पिछे रहे हो, अल्लाह करे सीरा ला सो तेरे प्यार में, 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 भाई पिछले तेरे प्यार में, तन्हा न हो तू जहान में, तन्हा न हो तू जहान में, पंज दिल कभी है बना जियो। हाँ कमाल हो गई भाई, जेंदा जिथे तवक्को ही ना होवे मालिक उथू ही रिस्क नहीं देना, जिंदगी होवे गलबात उथा ही मुकदी है तेरे प्यार में। ओए बेनियाज मेरा करीम अल्लाह, तय तब मेरे प्यार च ए भी कीता ते ए भी कीता ते ए भी कीता, ते जिन्ना च टोरा ही ओ तो बड़े अजीब हैं, ओ तो कदम कदम ते ओ तो तकलीफां ने। बेनियाज ने अपने हबीब नू किन्ना लफ्जां च ओ तसल्ली कराई, ये चरंदी परदे ये छजरे या अली, जिंदगी दराज उमने, अल्लाह अकबर, बेनियाज अपने हबीब दे प्यार च के कुछ कीता है, जरा नुक्ता वेखना है, अल्लाह कुल्ले शैन कदीर हबीब नु तसली करा के पया दिल, ये चरनी परनी ये जगे हजे सजा हर बैर बैर किये खल्क ते
जिंदगी उन्हें अच्छा मेजबान वो मेहमान दी एक एक अदा ते वो ज़हन च रखता है कि एक किवें खुश हो सी एक किवें राजी हो सी और कोशिश करता है कि जरा इतों मेहमान जावे तो मेरी तारीफ करे। तो एक मेहमान जड़ा हबीब भी आई जड़ा महबूब भी आई सफर ही बड़ा लंबा किया जरा उस मंजिल ते पहुंचा तो पर्दा आई ते मेहमान परेशान भाई इतना सफर करावे ते मेजबान सामने ही ना होवे शोरकोटा लियो इस बस्तिया लियो हुण अचानक परदे विचों मेहमान दे चेहरे की परेशानी वेख के एक आवाज आवण लग पई और मेहमान नूं उस आवाज कितना खुश कीता कितना मुतमैन कीता ए हबीब मुझे को ये फीक दिया के तू ना उदास हो सुभान अल्लाह मालिक फिर मेरी उदासी दा समान के की थी बाबा नियाज़ी हुसैन वल्ला बिला पूरे रबीउल अव्वल च कदी रात 11 बजे 12 बजे ये सतर पढ़ी तो कमाल खैरातां मिलियां रूटीन दी अजकल दी ठीक है वो भी शायरी है वो भी जिक्र जो चलता पिया है लेकिन जरा इस सतर दी नफासत इहदे विच अदब दी मोती उहदी कैफियत परदे दे अंदरों मेहमान दे चेहरे दी उदासी दूर करन वास्ते अला कुले शैन कदीर इंतजाम जो कीता है वो तो लुत्फ कितना लेना है ए हबीब मुझे को ये फिक्र दिया के तू ना उदास हो तेरी मेजबानी वही करे जो तेरा जिंदगी भी अजा इनात पूरी करन दे जिंदगी दा राज भी सदा जीवे सदा सलामत रहे नतीजा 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 ए हबीब मुझे को ये फिक्र दिया के तू ना उदास हो तेरी मेजबानी वही करे जो तेरा मिजाज शनाज हो जो जमीन इज़्ज़त रसूल ते उची सलवात पढ़ो क्योंकि रबीउल अव्वल दियां कुछ तारीखां एक 12 रबीउल अव्वल 17 रबीउल अव्वल व 26 रबीउल अव्वल ये सारियां बल्कि एक किस तो पहले 10 रबीउल अव्वल तो हाँ वो थोड़ा मसाइब दे वाले नाले मैं जरा फजैल दियां तारीखां गिणियां तो बाकी कसीदे इंशाल्लाह कल जो जो अक्सो आज इस शाम दे टाइम अगर अमर करो तो मैं मिठे मदनी दी शादी का कसीदा ना पढ़ना चाह चूंकि वेला इनाम शादी दी कैफियत नाल ए भी
मैच करती पई है ते नातां दा महीना है ते एक वेल इन्हां तों हट के इन्हां वेलां तों ना एक होर हट के मैं खुद तकाजा करूँ हाँ कुछ बंदे हैरान हो सो सैयद इन्हां वेलां नाल अगर तेरा राज नहीं होया तो वह वेल कहड़ी है जिहड़ी खुद मंगू है उसरा वेख लो मैं प्यादा मुस्कुरा कर कैसी वेले बाबा अमीर गरीब बच्चा जवान सब इफोर्ड करे मैं खुद जड़ी वेल का तकाजा किया है मुस्कुरा कर सभी उसकी शादी सुनो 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 बाबा किसकी कर सभी उसकी शादी सुनो जिसकी अजमत में सारा ही कुरान है बाबा हर वेले सिर्फ गरीब नबी तो ना सुना ना नबी दा ए रुख भी तो वेख अगर दिल है ही अपने सोने नबी दे कसीदे ते नाता ते तारीफ ते वत नबी दी शादी ते वत जंग दी धरती बड़ी पाकिस्तान दा मरकज है जंग जड़ा बंदा गल करे चंगी मोहम्मद अब्बास कुमी साहब तब बकायदा एक रेफरेंस दिता आई कि बकायदा इंग्लिश च एक किताब है जिद विच इलाके दी बातां जिते मशहूर लिखी हुई हैं तो जंग दी लिखी हुई है कि जंग वाले गल चंगी करे नहीं ते जड़ा करे चंगी वह सुनदा ही चंगी है तवत सुन ए जाविया वेख नबी नू इस रंग च वेख सानिया च एक नबी की बुलंदी मैं पढ़ूँ अगर कोई पैमाना है तो तोलना वे कि नबी कितना उच्चा है मुस्कुरा कर सभी उसकी शादी सुनो मुस्कुरा कर सभी उसकी शादी सुनो जिसकी अजमत में सारा ही कुरान है जिसकी अजमत में सारा ही कुरान है जिसको सरदार कहकर अली भी झुके जिसको सरदार कहकर अली भी झुके जिसको सरदार कहकर अली भी झुके वो यकीनन जियो या अली यार जितने ही करीबी उमल दोस्त शादी के मौके ते बड़े नितारे होंदे न बड़े एक नजारे होंदे न छाने लग पैंदे न जितना करीबी दोस्त होवन ना कोई मोड़ शादी च ऐसे आवे दिन जड़े परे पंचायत लोग बैठे हो इस गल का वजन कराए कि खानदान का कोई बजुर्ग वो कदम चैसी आखसी मैं पता है कि तुस सारे अजीज दे बड़े करीबी हो बड़े फरैंक हो लेकिन थोड़ा मेहरबानी करे सो थोड़ा थोनू वेट कराना पौसी इतने बाहरों जरा कदम रोकने पौसन जो अगला फंक्शन सारा घरेलू फंक्शन है इहदा मतलब है कि दुल्हे दे जितने ही दोस्त करीबी होवे जिहड़े जाती किस्म दे फंक्शन होंदे उत्थे कौन शरीक होंदा है दा तेरी मर्जी दी टाइम भी तेरे हिसाब चोखा हो गया हसू वाली ते मगरे बहन दा टाइम ए तेरे बोलन दा टाइम तो नहीं लेकिन अल्लाह चंगिया करे सी मेरा सोना अल्लाह हबीब तेरा है जैदी नात में हंसू वाली च लांदे दे टाइम मैं भी शुरू कर खलोता ते कुछ बंदे पीटे भी होए बैठे कुरान दी कसम मेरे को पूछो सैयद दोस्त उत्थे पारू रुक गए
वत पड़ी के पड़ के एक तरफ है नबी की दुल्हन एक तरफ है नबूवत का रोशन चमन पर दे का इलाज है सूरज के हाथ में अच्छा। शाबे तरीक का इलाज है सूरज के हाथ में मौजों की जिंदगी है समंदर के हाथ में अब है कोई जजीद तो टकरा के देख ले अब है कोई जजीद तो टकरा के देख ले अब्बास का आलम है कलंदर के हाथ में जियो चलो अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रानिल्लाह मेरा करीम अल्लाह इंशाल्लाह इन अज़दारां नूं कैनात दियां परेशानियां तो दूर रखे जिंदगी दा राज़ मिले चलो उंदे मिठे हबीब दी शान च अल्लाह दे हबीब दे नात और शादी दी खुशी च ये जड़ी दात मैनूं इस टाइम मिली है ये मैं बोनस पे समझदा लेकिन खुदा रा जरा काफी रतीफ कुरान है सुल्तान है और जरा शेर की कैफियत नतीजा वेखे वत एक मरहला होर बड़ा अहम तरीन होंदा है जदा किसे सरदार दी बहू नो ओ दहलीज दे अंदर कदम रखदी है ना ता मंजूर वेक मरहूमा दियां अमीर दी इमारत दा पता लग वेंदे रईस दी रियासत दा पता लग वेंदे ते लुत्फ वाली बात ए है कि दुल्हन होवई मलीकतुल अरब उस जमाने दी उस तू रईस हस्ती कौन होवे मस्तूर होके ते इलाके दे बड़े बड़े सारे उन्दे मकरूज होवन ते जनाबे अबू तालिब दे यार नात तू मुकम्मल किवें करे से अबू तालिब दे जिक्र दे बगैर सरदार साहब कोई बंदा नात अगर चाहे कि मैं नात रसूल भी पढ़ा तो बिच अबू तालिब भी ना होवे ते अली भी ना होवे तो मैं ओदा मुंह वेदा क्यों किवें करदा है असा कम अज कम असा मस्कीना शिया दे पढ़ी हुई नात तब अबू तालिब दे बगैर अली बादशाह दे बगैर वो तो पूरी मुमकिन ही नहीं खदीजा कदम रखा है अबू तालिब दे ज़हन च आया इतनी रईस मस्तूर है मता एक लम्हे वास्ते ही ज़हन च ये बात आ जा बस जो मैं इतनी रईस मैं इतनी इस जमाने दी अमीर तरीन मस्तूर ते जड़े वेड़े च कदम रखा ओदा मैं थोड़ा जिहा तारुफ करावां जिहड़ा बंदा जीता बैठा है ते शादी नबी की ते खुश बैठा है अबू तालिब खदीजा दे सिर ते हाथ रख के मुस्कुरा के पया दिल मेरे घर में नबूवत इमामत भी है हर शराफत शुजात सखावत भी है जी जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह जिंदगी दराज हो गई कुरान है सुल्तान है इमरान है अबू तालिब फरमाया खदीजा ए मैं भी मने ना
कि रईस भी हैं, वड़े घर दी मजदूर हैं, तेरे कोल कैनात दी सब नेमता मौजूद हैं, लेकिन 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 जड़ी हवेली च कदम रखाई इता तारुफ जान दी मार्फत तू भी रख दिए, लेकिन मेरा हक है मैं बयान च करा। मेरे घर में नबूवत इमामत भी है और शराफत शुजात जगावत भी है। मेरे घर में नबूवत इमामत भी है और शराफत शुजात जगावत भी है। इस हवेली में जन्नत कौसर भी है, इस हवेली में जन्नत कौसर भी है, इस हवेली में जन्नत कौसर भी है। आज से घर की तू निगरान है। इसे अबू तालिब ते खदीजा दी औलाद नो इतना मारिया ने बड़ा मारे, बड़ा ही मारिया ने। दीन ते खर्चा बल्कि दमत साकबा दा एक चुके उर्दू तर्जमे हुण किताबां दे इतने हो चुके जो पढ़न वाले नूं बड़ी आसानी है। एक पूरा बाब मसाहिब दे हवाले नाल करबला दे शहीदां दे नां लिखे होए ते बात लिखण वाले साबित कीते है कि आले नबी जितनी कुठी है। भला शाम दा वेला जंद जिगर चो है निकलिए, मेरी दुआ है मालिक उन्हों अपने गम तो महफूज रखे। आओ बिस्मिल बिस्मिल आओ, मैं इंतजार चा। पूरा चैप्टर जंदा मौजूई उनवानी औलादे अबू तालिब है। जनाबे अजीज मोहतरम उलाम मस्जिद साहब तशरीफ किन्ना है। आओ बिस्मिल, मालिक जिंदगी दे, मालिक बख्त सलामत रखे। हो एक नुकता जेहन च इन्हों नवंबर दिसंबर दलसें रखा करो कि भावें मुख्तसर तरीन मजलिस होवे ना, तो चूंकि दिन की टाइमिंग घट वेंदी है तो मगरबैन की अजान तो ये मलसा मुकदिया वला ये असा बहुत घट दिखियां। ये तो चंगा भला अलहमदुल्ला इन्हों का बड़ा तवील प्रोग्राम होंगे तो थोड़ा जहा मालकां दे जिक्र वास्ते ए सोच के नहीं बई भावें हाड़ होवे तो ताई जाविया हुआ कि मगरिब दी अजान तो पहले असा घर टोर वणे ना, इन्हां दिनां च मुमकिन नहीं होंदा। जितनी कोशिश करूं वो मुमकिन नहीं होंदा। खुदारा तेरा सफर वत भी कोई कहिंदा 2 मील हो सी, कहिंदा 5 मील हो सी, ते अगर थोड़ा जिहा इस गल ते गौर कर चा कि मजलस च कुछ ओ आने जिन्हें शाम वजना है। न्यास है उसे तां इतनी मालकां दे जिक्र नूं टाइम दित्ता चा करो। अद्धा घंटा लेट घर पहुंच पे सो तेरा घर फसदा उसी। मैं इंतजार है थोड़ा फजैल लंबा कर छोड़ा है, वरना मैं फजैल का ऐसा घटा रहे वहां। लेकिन इस टाइम भट्टी सुल्तान आते हैं कि जरा मजलस इख्तिताम दे करीब पहुंच बने तो फजैल च कोई कमी रही बने। लेकिन मसैब रोंदी अखी नाल मुकानी अपने घरों तो वंजन बाबा साबिर शाह पढ़ते हैं जरबा मुकियां ते लुट पै गई। इम्तिहान न पावी है, मैं बिस्मिल्लाह करा जिंदगी हो गई चूंकि मसाहिब दी अता है मालकां दी इख्तितामी जिक्र वास्ते मौजूद हैं तशरीफ गिन तो मसाहिब कोई नवे टाइम नहीं। मसाहिब तो एक महसूस करन दा नाम है, कैफियत दा नाम है। मर साहब अज दी इस मेरी नौकरी दा जड़ा मुख्तसर जो मसाहिब है उदा तल्लुक है लफ्ज लुट नाल। लुट जिनाय नहीं की थी
बंदा किथे ही कहंदी खबर पड़े ना किसे दी के लुट पई। अगर मैं समझा लिया तो वल्ला खैरात इथे ही मुकम्मल होवे सी। कहंदा सुने बंदा ना कि लुट पई या खबर पड़े तो चंद मिनट उदा सर बंदे ते रहंदा है, फिर अपने कारोबारी जिंदगी च बंदा मशगूल हो जांदा है। अच्छा हुण जरा संभल के बवाए, अल्लाह ना करे खबर इंज मिले कि लुट तेरे घर पई है। बोलो भी मैं ता इस हाय दा मैं कह ला जड़ी जाकिर दिया मिनता तू ना निकले, बल्कि मालिक दे दुख तू खुद जिन्हें बंदा हाय कीती है। अगर खबर मिले भाईजान ये लुट तेरे घर पई है तो यार अल्लाह वास्ते एक मिनट बेशक रोवो नहीं, खबर बराबर उसी कहंदी लुट सुनना ते एक खबर मिलना जो लुट तेरे घर पई है, बात कैफियत बदल वैसी, बात हालात बदल वैसी। सदिया तो असा शिया इत पिटें दे वधे हैं ए लुट के शिया दे घर नहीं पई, ए लुट नबी दे घर पई। मेहरबानी भाई हो बंदे पुछदे न खबर मिले ना कि फलां जगह ते अग लग गई, बस इथाई दुआ बजुर्गां दा हिक्का बंद। बंदे पुछदे न के केड़े टाइम लगी, बात पुछदे न के बुझी केड़े टाइम। भला होई यार भला होई, कदी सोचा ही के इस पुछण च शौरी या लाशौरी तौर ते इहदे विच अंदरों गल केड़ी आउंदी है। बोला बस अग लगी केड़े टाइम, इहदे विच राज क्यों आउंदा है। सुनी बिरा बेशक मातम न करना, असां उहनां नूं आखदे ही नहीं, असां उहनां दे ममनून है। फकत ओह पूरी ताके बहि वेंदे रोंदे या रोवण दी शकल बणांदे, लेकिन जिहड़े हो ही मातमी तो मैं भी तेरे नाल मातम क्यों ना करा। इस वजह पुछण दी वजह ए होंदी है बंदे अग लगण ते बुझण दे टाइम नूं पुछ के ते मस्कीना दे नुकसान दा अंदाजा करे। मैं या सैयदा या सैयदा, मेरी पाक सहण ने थोड़ी खैरात इस औखे टाइम च इतना अखां दा सोहना वजू। अल्लाह जाने शहर कौन है, लेकिन बुजुर्ग जाकरीन कुछ अपने अपने अंदाज च ये लफ्ज़ लुट और लफ्ज़ अग के लगन दा टाइम इन अजाना दे वेले दी कसम शहर दी मजबूरी तो वेखो कि लगन दा टाइम तो भाई जान शहर लिखा है, लेकिन जना बुझण दा टाइम लिखण लगे तो मजबूरी बढ़ गई। बुझण दा ठा बुझण दा टाइम उस लिखण दे उस नूं लफ्ज़ ही नहीं मिले। पुछो सैयद जरा वजात कर, शाम दे वेले दी कसम लगी असर वेले मदियाब बुझी दिया विच सहरा दे दूर। भला बिस्मिल्लाह, वो बंदा अमीर है बाबा जिंदा कलेजा नहीं अल्लाह जे लफ्ज आप बुझी इस नु करीब तो महसूस कीता है उदा तो दिल जरूर तड़पे। लगन दा टाइम तो बुढ़ी दीगर असर यानी दीगर, लेकिन बुझण दा ए टाइम क्यों, क्योंकि ना पानी आई ना कोई बुझावण वाला आई, और रल के मातम करिए लगी असर वेले बदियाब बुझी थिया विच सहरा। आया
लाहौर का नक्शा तो मैं पढ़ छोड़ा। ओ गए बाल जी सुना मार मुमताजी और इमामत एक मसला हर इमाम को पूछा गया है लेकिन चौथे दी अपनी किस्मत इसे तो सलाम मिंबर दी का समय एक मसल पढ़ छोड़ा बर्दाश्त करो तो मसला पढ़ छोड़ा। कोई इमाम मुसल्ले ते आई नौकरा कोई मिंबर ते आई कोई मसरत ते आई लेकिन चौथे दी अपनी किस्मत शाम दे वेले दी कसम है एक मसला पुछिया आयो नदी मा चुम पुत्र बीमार दम। बस भाई राजी रामे फरबेन ने है चा سامعین محترم زینت منبر ہے مفسر مصائب شباز مصائب نے گزار کی جناب غلام باد جب صاحب مولا دیا